मैं एसबी खान। आज मैं एक नया मार्केट से स्पीकर ब्लूटूथ स्पीकर खरीद के लाया हूँ, जो ब्रांड नेम है FLD का है। ये 2.1 चैनल है, कंप्यूटर मल्टीमीडिया स्पीकर है ये, और ये 5600 वाट PMPO है ये, और ब्लूटूथ वायरलेस सिस्टम है इसमें, और रिमोट कंट्रोल है, मल्टी कलर LED है, FM रेडियो है, यूनिवर्सल USB सपोर्ट है। सबसे बड़ी बात ये है क्योंकि ये चीज़ सारे ब्लूटूथ स्पीकरों में नहीं है। तो आज मैं इसका अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ और देखता हूँ कि इसकी साउंड क्वालिटी क्या है। पहले इसमें हमको मिले 2 स्पीकर, इसको मैं बाहर कर लेता हूँ, इसको मैं साइड में रखता हूँ और सबसे पहले देखता हूँ स्पीकर क्वालिटी क्या है इसकी। काफ़ी अच्छी क्वालिटी है, खूबसूरत भी है, देखने में अच्छा लग रहा है ये। और उसके बाद एक स्पीकर और है, उसको ये दूसरा स्पीकर है, इसको भी मैं निकाल के साइड में रख लेता हूँ। और ये है हमारा मीनू कार्ड और लीड और रिमोट बैटरी है। चलिए मैं इसको साइड में रख लेता हूँ, इसको बाद में मैं देखता हूँ। उसके बाद मैं देखता हूँ रिमोट क्वालिटी इसकी कैसी है। काफ़ी खूबसूरत रिमोट है ये, अच्छा है, मजबूत भी है, देखने में अच्छा है, खूबसूरत है। इसको मैं अब साइड में कर देता हूँ और अब मैं इसका स्पीकर बाहर करता हूँ, जो है मेन सिस्टम। इसमें अब कुछ नहीं है, इसको मैं सेट कर देता हूँ और ये हमारा स्पीकर बाहर आ गया। आज मैं एक चीज़ देख रहा हूँ इसमें कि और सब स्पीकर में आपके जो वॉल्यूम कंट्रोल बास ट्रेबल जो होते हैं आगे होते हैं, फ्रंट पे सामने दिया होता है किसी किसी में। तो इसमें बहुत ही अच्छा फीचर दिया है कि बैक साइड में दिया है, ये ट्रेबल दिया है और ये पावर ऑन ऑफ है। ऊपर में ट्रेबल है, नीचे में बास है, और इसको आप कंप्यूटर से जोड़ सकते हैं। ये ऊपर इनपुट है और नीचे लेफ्ट और राइट आउटपुट है ये। तो चलिए इसको जोड़ के देखते हैं, इसकी साउंड क्वालिटी टेस्ट करते हैं कैसी है। तो ये प्लग है, हम इसको पावर में लगाते हैं और मैंने ऑन कर दिया, और ये पावर ऑन बटन है ये। अब इसके बाद मैं स्पीकर कनेक्ट करता हूँ पीछे, लेफ्ट हो गया, ये राइट का स्पीकर लगाते हैं। अब इसके बाद मैं ब्लूटूथ कनेक्टिविटी चेक करता हूँ कि इसका क्या है। तो मैंने कनेक्ट कर लिया है, अब मैं इसको प्ले करता हूँ और इसका साउंड सुनता हूँ कैसा साउंड है। और आप लोग भी सुनिए और कमेंट करके बताइए कि साउंड क्वालिटी कैसी है इसकी। सुना, इसका साउंड काफ़ी अच्छी क्वालिटी है इसकी। और वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और फॉरवर्ड करिए, शेयर करिए, ताकि मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, फ्रेंड।